आज हमने रिपेयर किया है ये डिजिटेक का बिग बैंग। एक ये ट्रॉली स्पीकर है, बहुत छोटा सा है, 8 इंची का इसके अंदर ये स्पीकर लगा है और एक ये ट्यूटर लगा हुआ है। उसके अलावा ये इसका प्लेट है, आप देख सकते हो इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा था। तो क्योंकि साउंड नहीं आ रहा था तो प्रॉब्लम इसके अंदर जब हमने बाकी काफ़ी ढूंढने के बाद हमें पता चला कि इसके तीनों ही टोन ख़राब हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो वॉल्यूम एंड पावर ऑन ऑफ भी इसी से होता है, बेस एंड इसके ऊपर लिखा है ट्रेबल। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से हम ऑन करेंगे तो एक क्लियरली ऑन हो गया है। साउंड अभी नहीं आएगी क्योंकि इसका कोई भी स्पीकर अभी इस प्लेट से कनेक्ट नहीं है। 8 इंच यहाँ पर भी मेंशन है। यहाँ पर मैं आपको टोन अगर दिखाने की कोशिश करूँ तो इसके बास ट्रेवल में 50K के टोन लगे हुए थे और हमारे पास 50K नहीं थे तो हमने 47K लगा दिए हैं, 47K हमने लगा दिया है। एंड ये इसका ऑन ऑफ का टोन है, कुछ इस तरीके का दिखता है, ये आप देख सकते हो। तो ये तीनों ही हमने चेंज किए हैं एंड उसके बाद ये ओके हो गया है। ये माइक के हमने दोनों टोन चेंज नहीं किए हैं क्योंकि कस्टमर का रिक्वायरमेंट माइक का नहीं था। तो ये हमारा बिल्कुल ओके और वेल वर्किंग है, बहुत अच्छे से काम कर रहा है। आपका कोई डाउट या सजेशन रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। बाकी आप देख सकते हैं ये इसका पूरा सर्किटरी है, कुछ जानना हो तो उसके बारे में भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं।